आज हम नर्सिंग होम में ही करवा लिए मसाज। ना तो कुछ नहीं करेगा थे, सीधा रख। अरे तू बताओ मामा, वहाँ वीडियो में देख के तब ना डालो। ना ना वो कुछ बोले के नहीं कहते, अपन एकदम नॉर्मल सांस उस लेते रहिए बस। हल्का रखिए। देखिए जोरदार आवाज़ आएगा। पूरा ठंडा हो गया एक ही बार में। मजे लो। मेरा बाद मेरा भाई भी था तो मेरा भाई ने भी करवाया। आज ये जो गला कर घंटी रहे बजा हैं रहे हमारे मामा। मामा है। चंद हम बजा दिया। अरे एक्सपीरियंस बहुत मामला लगे, 20 साल का तजुर्बा है।